फ्रेश होना। बिजली कहते अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं, फिट हैं, फाट हैं। आज मैं आप लोगों को जो देहात का नज़ारा कराने वाला हूँ ना, शायद ही ज़िंदगी में आप लोगों ने देखा होगा। देख सकते हैं कि मेरे पीछे बादलों ने कितने स्याह बादल हैं। अभी भी ऐसा ऐसा बारिश चल रही है, जो मौसम है बहुत ही ज़्यादा बेईमान बना हुआ है। तो मेरी ये गुजारिश है कि ऐसे माहौल को देखने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें, वीडियो स्किप नहीं करती। देख सकते हैं कि पीछे जो माहौल बना हुआ है, कितनी स्याह बादल बने हुए हैं, और जो यहाँ पर हवा चल रही है ना, पूछे ही मत। इतनी प्यारी प्यारी हवा। इस वक्त शाम का मनाजिर है, जो शाम का वक्त होने वाला है। देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा एक दोस्त भी मौजूद है, और पीछे नज़ारे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। कितना प्यारा नज़ारा है, माशाल्लाह माशाल्लाह। और सामने देख सकते हैं वहाँ पर खजूरें भी मौजूद हैं, और दरख्तों का ज़ख़ीरा वगैरह भी हो गया, और आहिस्ता आहिस्ता बारिश होना।